नमस्ते जी, स्वागत है आपका अपने चैनल फैंसी डिजाइनर सूट एंड ड्रेस के अंदर। और आशा करती हूँ आप अपने परिवार के साथ खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और होने भी चाहिए। बहुत सुंदर कलेक्शन रहने वाली है। 2 दिन सर्दी का दिखाया तो मेरी बहनों के जिनके भाई घर में शादी है, हैवी रेंज के लेने वाले हैं, उनकी डिमांड हर तरह का कलेक्शन मिलेगा। मैंने क्या कहा था, एक छत के नीचे हर चीज आपको प्रोवाइड कराएंगे, वो भी मार्केट से कम प्राइस में। बहुत सुंदर पीस रहेंगे। जो आपको पसंद आए स्क्रीनशॉट लेना, व्हाट्सएप नंबर नीचे दिया गया वहां डाल देना। पेमेंट हमारी ऑनलाइन रहती है, कैश ऑन नहीं है। हर गांव हर शहर में आप सूट मंगा सकते हो, प्राइस हमारे फिक्स रहेंगे। चलो मैं आपको दिखाती हूँ डिजाइन। बहुत सुंदर सुंदर कलर ही इतने जबरदस्त आ जाते हैं, बहुत जबरदस्त। और सुनो जी, दो वो फैंसी सूट की जो आप लोग सोच रहे थे वीडियो नहीं आ रही है, आज उसके ऊपर 12 बजे वीडियो आएगी। हाँ जी, 12 बजे वीडियो आएगी उसके ऊपर। और 2 बजे इसकी आएगी, एक ये 11:30 बजे आएगी। 2 वीडियो इस चैनल के ऊपर आएंगी। चलो मैं आपको दिखाती हूँ उसके ऊपर। हाँ जी, बुटीक के पीस, थ्रेड वर्क के, मसलिन क्रेप के, धमाका ऑफर सेल आएगी। ठीक है जी, सेल वीडियो आएगी, उसके ऊपर देख लेना आप 12 बजे। प्योर शिमर बेस, प्योर शिमर। इतना सुंदर डिजाइन आपको मिल जाएगा ना, बहुत जबरदस्त। पूरा दबके का काम हो रखा है। इतने सुंदर पीस मिलेंगे आपको, बड़े प्यारे। ये देखो जी, लुक ना मतलब ग्रेस देखते ही बनती है इसकी। बॉटम का देखना, बॉटम का है सेम। ये जो बॉटम का कलर दिख रहा है ना, ये वाला सेम कलर है भाई ये। ठीक है जी, अब मैं आपको इसका डिजाइन देख लो। अब एक बार पूरा दिखा दो। ऊपर तक 3 बेल हैं इसमें, एक साइड में घेरे के ऊपर ना। और ये कटदाना भाई काला नहीं पड़ेगा, ठीक है जी। घेरे के ऊपर ये कटदाने का काम है, स्प्रिंग वाले दबके काम है। और जो सीक्वेंस है ना, टोरी के आकार के आपको सीक्वेंस मिल रहे हैं और बहुत ज्यादा शाइन देने वाले मिल रहे हैं। दबके का काम है फुल इसके ऊपर। ऊपर आपको फिर यहाँ कटदाने का, धागे का, कटदाने का और ये दबके का, ये ऐसे काम मिल रहा है। यहाँ जो बीच में आपका बॉक्स बना है ऊपर तक, इसमें मोती आपका एक तो गोल्डन शेड का, एक व्हाइट शेड का, दबके का, मोती का, करदाने का, ये धागे का, सारा हाथ का काम है। फिनिशिंग आप देख सकते हो। ऊपर 2 बेली आएंगी, एक फिर ये गुलाब बन गया। ये गुलाब पूरा दबके से बना हुआ है, पत्तियां बनी है कटदाने से। इधर पत्ती बनी है इसकी दब इसे सीक्वेंस से और थ्रेड से। ये ऐसे ऊपर तक दिखा दो सारा, ये पास से क्या। और ये बहुत सुंदर गला आएगा, बहुत सुंदर। गले के ऊपर पूरा ये दबके काम मिल रहे हैं। ये सीक्वेंस आपको बहुत, ये दिख रहे हैं, इसमें शाइन दे रहे हैं, ये शाइन वाले मिल रहे हैं आपको। इतना सुंदर डिजाइन मिल रहा है ना आपको, बहुत जबरदस्त। प्योर शिमर बेस है, बहुत ही प्यारा सूट है। डिजाइन भी ओरिजिनल फैब्रिक है। ये बाजू का बॉर्डर आएगा, कटदाने का काम, दबके का काम, कटदाने का, सीक्वेंस का, कटदाने का, धागे का, ऐसे इसमें काम मिलेगा। प्योर सिल्क की आएगी बॉटम। और ये कलर ना भाई, जितनी हैवी रेंज आती है, ये आपको नीची रेंज में ये कलर नहीं मिलेंगी। ये शेडें हैवी रेंज में ये कलर मिलते हैं आपको। ये देखो, ये बॉटम के ऊपर काम आएगा आपका इस तरीके से। ठीक है जी, 3 मीटर की बॉटम आएगी। और ये आएगा आपका दुपट्टा। दुपट्टा इसके साथ जो धागा है ना इसमें डार्क कलर का, वो दुपट्टा लगा है इसमें। पीस भाई सारे हैवी रेंज के रहेंगे इसके अंदर। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हम हर रोज बड़ी अच्छी कलेक्शन लेके आते हैं और ऑफर भी निकालते हैं। देखो जी, चिनोन बेस, लंबा चौड़ा दुपट्टा, प्योर चिनोन, हैवी क्वालिटी प्योर चिनोन। ठीक है जी, 5000 प्राइस रहेगा इसका। 5000 इसका प्राइस रहने वाला है। इसका मैं कलर दिखा देती हूँ आपको। कलर जबरदस्त है और शाइन देख लो आप कैसी दे रहा है। और ये चुभता नहीं भाई। काफी बहनें सोचती हैं कि शिमर चुभता है, नहीं। इसका एक कलर आपको ये मिलेगा, एक कलर ये मिलने वाला है। ये आ गई आपकी बॉटम। वर्क की शाइन देख सकते हो आप। ये देखो जी, ये आ गया भाई। ये आपका ये वाला सूट, डार्क आपका दुपट्टा आएगा इसके साथ। फोटो तो इसकी कुछ दिखे ही नहीं, फोटो है। ये देखो जी, 5000 प्राइस है इसका। चीज है जबरदस्त। नीचे गुलाब की पत्तियां, फूल बने हुए हैं नीचे से। ये देखो जी, ऊपर तक ऐसी, और पूरा इसमें गांठ वर्क हो रखा है ऊपर तक। ओरिजिनल पीस है, प्योर शिमर बेस है। अब आपको एक डिजाइन और दिखाती हूँ।
ये वाला डिजाइन रहेगा और ओरिजिनल पीस है। और प्राइस तो बिल्कुल इसके अकॉर्डिंग बिल्कुल नॉर्मल। काम देखोगे ना आप, मार्केट में 10,000 प्लस मिलेगा आपको, अगर कहीं मिल गया तो। मिलने की भी वो नहीं है कि आपको मिल ही जाएगा। ये देखो जी, चीज देखो आप कितनी जबरदस्त है। घेरे के ऊपर आपको ये पूरा सीक्वेंस का और दबके का ये कटदाना 1 शेड डार्क लगा रखा है इसके ऊपर। और ये पूरा इस तरीके से कपड़े को कटिंग करके ऐसे वर्क करके ऐसे काम किया गया इसके ऊपर, ठीक है जी। यहाँ पूरा आपको ना देखो जी, एक कटोरी वाले इसके ऊपर मिल रहे सीक्वेंस, ऊपर मोती काम कटदाने का, इधर पूरा दबके का। और इन पत्तियों के अंदर पूरा इसके अंदर इन्होंने पिंक कलर के धागे से गांठ वर्क कर रखा है, बीच में दबका लगा रखा है, ऊपर तक ये डिजाइनिंग, ये पत्ती के आकार के आपको इसके ऊपर देखो सीक्वेंस, इसके ऊपर मोती लगे हैं जी अगर नजर आते हो। ये मोरनी बनी है, 2 छोटी छोटी 2 मोरनी बनी है। ये यहाँ से आपका ये चीज हैवी आएगा, ठीक है जी। और ऊपर तक देखो जी, ये डिजाइन मिलेगा आपको, दिख गया सारा, बहुत सुंदर। साइड में ये बेल आएगी, कटदाना है आपका गोल्डन, और ये 7 के कलर का सीक्वेंस है, दबके की पत्तियां बनी है इसके ऊपर, पूरा दबके काम है। ये गला आएगा आपका, गले के ऊपर भी आप देख सकते हो कितना जबरदस्त काम है। बाजू आएगी हैवी, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपकी बाजू बनेगी फुल हैवी है काम दे। और लाइट वेट रहता है भाई, ये जो कॉपी आती है वो रहती है भारी भारी, वो चीज नहीं है, ये लाइट वेट है। प्योर क्रेप की बॉटम आएगी आपकी, प्योर क्रेप की, कलर सेम आ रखा है। प्योर क्रेप की बॉटम है, बॉटम के ऊपर ये वर्क मिल रहा है। सलवार बनाना अपनी, चाहे अपना पैंट प्लाजो बनवा लेना। दुपट्टा आएगा 7 का, ये लंबा चौड़ा फुल प्योर हैवी क्वालिटी चिनोन ओरिजिनल पीस, ठीक है जी। ये चीज मिलेगी आपको 3-3, 4-4 हजार में, तो आपको मार्केट में ना धागे के काम के, और वो भी कॉपी, ये देखो वो मिलते हैं। और ये पीस हम आपको इतने सुंदर वाले देखो जी, 5,000 इसका प्राइस रहने वाला है। इसमें मैं आपको कलर दिखाती हूँ, ये देखो पीस सी शेड है अलग सी, बहुत सुंदर पीस है, शिमर बेस है, शिमर बेस मिलेगा आपको इसका। ये देखो जी, ये देखो कितना जबरदस्त पूरा दबके के काम का सूट है। ये वर्क मिल रहा है आपको इसके, इतना सुंदर पीस है भाई, मुंह से बोल रहा है। यहाँ आपको पूरा दबका, यहाँ पूरा दबका, दबके का फुल काम है इसके ऊपर, कटदाने का, और काला नहीं पड़ेगा आपका भाई ये सारा सब कुछ, ठीक है जी। ये गला आएगा बहुत सुंदर, गले के ऊपर देख सकते हो आप कितना जबरदस्त काम है। इधर ये बाजू आएगी, बाजू के ऊपर 1 शेड डार्क कटदाने का काम है, जैसे घेरे के ऊपर, पहले वाले के ऊपर भी ऐसे ही था। प्योर क्रेप की आएगी बॉटम, ये देखो जी। और ये चिनोन आएगा दुपट्टा। प्राइस इसका 5,000 रहने वाला है, प्राइस रहेगा 5,000, ठीक है जी। ये वाला पीस है, इसमें कुछ दिख नहीं रहा है, इतना कुछ मॉडल का ही कुछ ही नहीं दिख रहा है। अब मैं आपके सामने पीस खोलती हूँ, आप देखना क्या जबरदस्त पीस है। ये देखो जी, इसमें गला नहीं है, लेंथ आपकी मर्जी से हो जाएगी। इसके घेरे के ऊपर आपको मल्टी कलर शाइन देने वाले सीक्वेंस, दबके का काम, इधर नक का काम, दबके का पिंक कलर के थ्रेड का सीक्वेंस का काम, ये पत्तियां बनी है देखो जी। ये सीक्वेंस बहुत शाइन देता है, ऊपर गोल्डन कलर का मोती लगा है। इस तरीके से घेरा आएगा पूरे के ऊपर ना आपको, कटदाने से और दबके से ओरिजिनल मिरर का, इस तरीके से काम मिलेगा पूरे के ऊपर। बीच बीच में ये बुट्टे मिलेंगे, ये बुट्टे मिलेंगे आपको बीच बीच में। यहाँ सीक्वेंस का काम किया गया है, नक का काम किया गया है, जरकन नक का। ये नल की पाइप डार्क शेड की है, इसमें कॉपर शेड की, और दबके का काम है। ये पूरा सूट देखो कितना जबरदस्त लगता है। अब बन के आया है ये, पता नहीं 2 महीने बाद, पता नहीं 3 महीने बाद, है ना। इतना ज्यादा डिमांड में ये, अभी तो बॉटम भी दिखाऊंगी इसकी, इतना ज्यादा डिमांडिंग पीस है ना भाई, बहुत ज्यादा। प्योर सिल्क की आएगी बॉटम, देखो प्योर सिल्क की ये बॉटम आने वाली है आपकी। ये बॉटम आएगी, बॉटम के ऊपर भी पूरा वर्क मिल रहा है आपको। दुपट्टा आएगा पिंक कलर का, ये देखो जी,
5500 प्राइस है इसका, 5500 प्राइस रहने वाला है। यहाँ पूरा कटदाने के बीच बीच में मोती लगा है, ठीक है जी। हैवी क्वालिटी चिनोन बेस दुपट्टा मिलेगा आपको। ये दुपट्टा है पिंक शेड में, ये दुपट्टा है भाई, ये दुपट्टा मिलेगा आपको। प्राइस आएगा 5500, 5500, ठीक है जी। प्राइस रहेंगे फिक्स, बिल्कुल फिक्स। अब थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं रेंज में। ये देखो बहुत सुंदर पीस मिलेगा आपको। ये लखनऊ का हैंडवर्क है भाई, ठीक है जी। विस्कोस ऑर्गेन्जा बेस आएगा और इतना जबरदस्त आपको पीस मिल जाएगा। पूरा डिजाइन आपके लिए एक से बढ़कर एक तैयार करा रखे हैं। ये देखो जी, नीचे आपको ये लेस मिल रही है, मर्जी आपकी उतारो या रखो, ठीक है जी। फिर आपको पूरा बिल्कुल बारीक कटदाने, कम गोटा पट्टी को लॉक किया गया भाई, धागे के साथ लॉक किया गया है। साइड में इसके दबके काम है, इधर बिल्कुल बारीक कटदाना है, बिल्कुल बारीक कटदाना। बीच में आपको जितना भी ये काम नजर आ रहा है ना, सारा हाथ से किया गया है, सारा ये हाथ से किया गया है, बिल्कुल सोबर काम है। और इसके ऊपर ये प्लास्टिक मिरर का काम है, बीच में धागे काम किया गया है। ये देखो मैं आपको दिखाती हूँ, इधर से तो सफाई आई, इधर से देखो हाथ से कर रखा है कारीगर ने सारा काम। फिर ये बॉर्डर मिलेगा, ऊपर तक आपको 2 बेल मिलेंगी, देखो जी ऊपर तक आपको 2 बेल मिलेंगी। और साइड में ये सीक्वेंस का काम है, सिंगल सीक्वेंस स्टिच है, बीच में कटदाने का काम है, पूरा धागे का काम है। ये देखो जी इस तरीके से काम हो रखा है। ये जो यहाँ गांठ वर्क हो रखा है, इसी बीच में स्पार्कल वाला सीक्वेंस है, इस तरीके से काम है। इधर इनके ऊपर मोती लगे हैं पूरे के ऊपर, ठीक है जी। ये आएगा गला और इधर आएगी बाजू। कलर शेड बिल्कुल अलग हटकर शेड है, कॉपर शेड में आएगी आपकी बॉटम। प्योर सिल्क की बॉटम मिलेगी आपको। ये देखो जी प्योर सिल्क की बॉटम मिलेगी। ये बॉटम के ऊपर वर्क आएगा इसका। और ऑर्गेन्जा वर्क इतना जबरदस्त मिल रहा है आपको, बड़ा जबरदस्त। ये देखो जी ये दुपट्टा आएगा। ये पीस पहले भी आ चुके हैं और ये जा भी चुके हैं, जिनके पास जा चुके हैं अगर देख रहे हो वीडियो तो कमेंट जरूर करना। ये देखो इतनी चौड़ाई आपको दुपट्टे की मिलेगी और इसके ऊपर पूरा ये तानी का काम हो रखा है, खिचड़ी लेस है। दुपट्टा लोगे भाई बहुत सुंदर लगोगे। ये ऐसे साइड में लेना, ये आपकी मैचिंग बनेगी इस तरीके से। 7000 इसका प्राइस आएगा, 7000 प्राइस आएगा। चीज है ऐसे ही नहीं, चीज है। 15+ लेकर आओगे अगर कहीं मिल गया तो। और भी दिखाने थे, ये नहीं है। चलो मैं आपको 4 साइड दुपट्टे वाले दिखा देती हूँ। ये भी बहुत जबरदस्त है। वीडियो को शेयर किया कीजिए। ये देखो जी शेड कौन सी है, ये वाली शेड है प्योर शेंटून की। 2.5 मीटर की बॉटम मिलेगी आपको, प्योर शेंटून मिल रहा है आपको 2.5 मीटर बॉटम। और ये देखो जी विस्कोस ऑर्गेन्जा में आएगी आपकी शर्ट। ये देखो लेंथ की कोई वो नहीं है, इसमें लेंथ की कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपका गला नहीं है। इसमें नीचे कटवर्क मिल रहा है आपको धागे से, कटदाने से और मोती से। ये फुल हैवी और लाइट वेट है भाई, लाइट वेट मिल रहा है सारा वर्क आपको। मोती का काम है, दबके का काम है, कटदाने का काम है ऊपर तक। ये ऊपर तक ऐसे डिजाइन आएगा आपका, ऊपर तक ऐसे कटदाने की बेल आएगी, बीच बीच में आपको ये पूरा काम मिल जाएगा। इधर आएगी बाजू और बॉटम मैंने आपको दिखाई दी थी इसकी। और ये आएगा इसका दुपट्टा। ये बॉटम है भाई शेंटून की। प्योर के दुपट्टे जो मेरी बहनें मांगती थी उनके लिए ये देखो फुल प्योर दुपट्टा। ये देखो जी फुल प्योर दुपट्टा। 4 साइड कट वर्क मिलेगा आपको, कटदाने का और मोती का। पूरे के ऊपर ऐसे वर्क मिलेगा। ये देखो जी ऐसे बुट्टियां मिलेंगी, बेल मिलेगी इस तरीके से। लाइट वेट दुपट्टे आपके बिल्कुल प्योर के दुपट्टे मांगती थी जो मैंने, उनके लिए ये चीज आ गई है। 3000 प्राइस रहेगा, 3000 इसका प्राइस रहने वाला है। अब मैं इसके कलर दिखा देती हूँ। चीज अभी जबरदस्त। कलर सेम आ रहा था, सेम कलर था भाई। एक आएगा ये मस्टर्ड येलो, अलग सा है भाई मस्टर्ड येलो। ये देखो
बहुत सुंदर कलर है, बहुत सुंदर। ये देखो जी, सीधा कर दो घेरा, सेम है ना घेरा। ये चीज ज्यादा तो नहीं है? पता नहीं मेरे को लग रहा है दूसरा फल फिर देख। ये दुपट्टा आएगा भैया आपका, ठीक है जी। ये दुपट्टा मिलेगा, फुल प्योर दुपट्टा मिलने वाला है आपको। प्योर के दुपट्टे मांगती जो मैंने, लो जी आपके लिए प्योर के दुपट्टे भी हमने तैयार करा दिए। ये पिंक सी शेड आएगी, ये देखो, ये भी जबरदस्त मिलेगा आपको। ये देखो जी, इतना सुंदर पीस मिल रहा है आपको 3000 में। ये आपका दुपट्टा मिल रहा है आपको। अपना देखकर सोचकर समझ कर लेना भाई, कोई एक्सचेंज नहीं, कोई रिटर्न नहीं, ठीक है जी। आपके साथ कोई जबरदस्ती नहीं है कि आप ये कलर लो बाद में आप बोलो हमें तो दूसरा लेना था, नहीं जी। आप वीडियो को 4 बार देखो, 5 बार देखो। ये ग्रीन की शेड है, बहुत सुंदर। ये देखो जी, ये दुपट्टा, ये बॉटम। किनारी फटी हो तो कोई ये फॉल्ट नहीं है। और भी दिखा दो कोई। कितनी देर हो? देखो येलो की ही कितनी शेड आती है। वो पहले खोल के दिखाया वो कैसा सब मैं डाले बैठी हूँ, ये कैसा है। और ये मॉडल की फोटो। विस्कोस ऑर्गेन्जा फैब्रिक मिलेगा, लेंथ की कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो लड़कियां कहती थी गर्लिश लुक के सूट लेके आओ, ये देखो ये उसी तरीके के हैं। पूरा बाजू के ऊपर आपको दबके का मोती का काम मिल रहा है, ठीक है जी। दबके का मोती का यहाँ गांठ वर्क मिल रहा है, कटदाना इसमें सीक्वेंस है 7 की शेड का, ऊपर पूरा दबके का काम है। ये हैवी आएगी बाजू। ये आएगा आपका गला, एक गले के ऊपर नीचे दबके की बुट्टी है, मोती की बुट्टी है, इस तरीके से ऊपर कटदाना मोती नल की पाइप, इस तरीके से जैसा इन्होंने डाल रखा है ऐसा। प्योर सिल्क की 3 मीटर की बॉटम। और आपका दुपट्टा आएगा चिनोन में। ये दुपट्टा आपको चिनोन में मिल जाता है इसका। ये देखो जी, लंबा चौड़ा दुपट्टा। 3000 इसका प्राइस आने वाला है, 3000 प्राइस आने वाला है इसका, ठीक है जी। अब मैं इसके कलर दिखा देती हूँ आपको। कलर भी बड़े जबरदस्त आ रखे हैं इसमें। स्काई ब्लू, सारे कलर एक से बढ़कर एक है भाई। ये देख लो, ऐसे बाजू फुल हैवी मिल जाती है आपको। ये कलर आएगा, देखो आपको इसका ये कलर बनेगा। नीचे बॉटम थी, मैंने दिखा दिया आपको। 3 मीटर की बॉटम और ये दुपट्टा। और सुनो जी, आपको सूट जो लेना है उसी का स्क्रीनशॉट भेजो। ये नहीं सूट आपको दूसरे लेने हैं, फोटो आप दूसरे की भेज रहे हो, इस कलर के वो वाले सूट दे दो, तो हम तो जो फोटो देख रहे हैं वही भेजेंगे। ऐसे नहीं होता। जब आपको पहले ही मना कर दिया गया है कि ये वाला डिजाइन अब खत्म है, तो आप दूसरी फोटो भेजकर और बोल रहे हो ये वाले, खामखा की शिपिंग लग जाती है ना। तो जो लेना है उसी का स्क्रीनशॉट लो। जब आप दूसरे का ले सकते हो तो जो लेना है उसका क्यों नहीं लेते आप? उसी का लो जी, इसमें आपका फायदा है, हमारा फायदा है। इसमें ऑर्गेन्जा दुपट्टा आ गया। ये देखो जी, पर्पल शेड है, लेवेंडर लेवेंडर। ये है लेवेंडर कलर। ये देखो जी, ये आएगी मॉडल, ये आएगी बॉटम, और ये आएगा भाई दुपट्टा। बहुत सुंदर पीस है भाई। ये देखो, ये कारीगर को देख लो क्या क्या करता रहता है।
और हमने देखो कोई प्राइस नहीं बढ़ाया, आपको पता है भी किस रेंज में आते हैं दुपट्टे, आपको उसी प्राइस में दे दिया। ये पिंक कलर जो मॉडल ने डाल रखा है वो मॉडल मैंने उधर बेचारे, ये देखो ये कलर आएगा ऐसे ही करके। एक और दिखाऊं ब्लैक, एक और दिखाती हूँ भाई। नहीं कैसी लगी आपको कलेक्शन, कमेंट सेक्शन में आके जरूर बताना। और इस बात पर थोड़ा ध्यान देना, जो सूट लेना है उसी का स्क्रीनशॉट लो। काफी बहनें करती है स्क्रीनशॉट दूसरे का और बोलती है इस कलर का वो वाला सूट दे दो दूसरा, ऐसे समझ भी नहीं आता कई बार, क्योंकि बहुत जल्दी रहती है, काम बहुत रहता है, फोटो देखते हैं, करने वाले पैक भी उसी को कर देते हैं। चलो जी, मिलती हूँ आपसे 12 बजे फैंसी सूट पर, 2 बजे फिर यहीं मिलेंगे फैंसी डिजाइनर पर। तब तक के लिए नमस्कार।